Good afternoon, everyone. This is our last lecture of Fourier series in which I am going to take mixed example. Okay, mixed means Fourier series in full range, Fourier series in half range, okay, Fourier series in minus L to L. So let us see the example. So obtain the Fourier series of f of x, which is equals to 1 by 4 pi minus x whole square. Yeah, to be same function, different way may be likha ja sakta hai, like this. Pi minus x by 2 whole square. Pi minus x by 2 whole square is again same as 1 by 4 pi minus x whole square. And this function is defined in interval 0 to 2 pi. Okay, so 0 comma 2 pi agar interval hai, to definitely kya hai? We have given full range. है ना, तो इसमें हम इवन और चेक करते हैं क्या? नहीं. तो इवन और सिर्फ हम माइनस एल कॉमा एल के इंटरवल में चेक करते हैं. ओके, सो नो नीड टू चेक इवन और. ओके, आल्सो आफ्टर गेटिंग फोरियर सीरीज वी आर गोइंग टू डिड्यूस दिस थ्री एक्सप्रेशंस. मींस इन फोरियर सीरीज वी पुट सुटेबल वैल्यूज ऑफ एक्स टू ऑब्टेन दिस डिडक्शंस. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी फाइंड फोरियर सीरीज. So here f of x is pi minus x by 2 whole square. That means 1 by 4 pi minus x whole square. Now this function is defined in 0 comma 2 pi. Okay, so we directly turn towards a 0. So formula is 1 by pi integration from 0 to 2 pi f of x dx. Now f of x ki value of yaha par put up karenge. So it is 1 by 4 pi minus x whole square. So 1 by 4 is constant, we take it outside. So 1 by 4 pi into integration from 0 to 2 pi. Now pi minus x whole square ka hum integration lege pi minus x whole cube, right? Bracket raised to power 2. Aur yaha par x ki power 1 hone ke karan directly hum is bracket ko integrate kar sakte hai. So its integration is pi minus x whole cube divided by 3. Also divided by derivative of this bracket. तो इस bracket का derivative pi का derivative 0 minus x का derivative क्या आता है? Minus 1. Okay, so इसलिए हम इसका integration क्या लिखेंगे? So 1 by 4 हमने outside लिया है और pi minus x whole square का integration आएगा whole cube divided by minus 3. Apply limits from 0 to 2 pi. Now upper limit के लिए हम x को 2 pi से replace करेंगे. So we get 1 by 4 pi into. ये minus 3 भी constant है, हम इसे भी बाहर ले सकते हैं. तो यहाँ पर हमें मिलेगा ये minus sign 4 3 का 12. So minus 1 by 12 pi in bracket. अब यहाँ पर x की value अगर 2 pi put करते हैं, तो pi minus 2 pi कितना आता है? Minus pi और minus pi cube मिलेगा हमें. Okay? और लोअर लिमिट के लिए हम क्या करेंगे? ड्यू टू लोअर लिमिट फर्स्ट ऑफ ऑल टेक माइनस साइन. अब x की वैल्यू अगर 0 पुट करते हैं, तो पाई माइनस 0 दैट इज पाई पाई क्यूब. ओके, और ये माइनस 3 हमने ऑलरेडी बाहर लिया है. सो a 0 आएगा, a 0 इक्वल्स टू दिस माइनस 1 बाय 12 पाई इनटू माइनस का क्यूब. निगेटिव की और पावर ऑलवेज क्या आती है? निगेटिव आती है. और पाई का क्यूब आएगा पाई क्यूब, और सेकेंड टर्म तो माइनस पाई क्यूब. ना इन दोनों के एडिशन माइनस पाई क्यूब कितना आएगा? माइनस टू पाई क्यूब. सो माइनस वन बाय ट्वेल्व पाई इंटू माइनस टू पाई क्यूब, राइट. अब ये माइनस माइनस बन जाएगा प्लस, इनमें से एक पाई कैंसल हो जाएगा, है ना. तो देखिए अपने a जीरो की वैल्यू आएगी, टू भी यहाँ पर कैंसिल होगा. हाँ, और एक पाई अगर कैंसिल होता है तो क्या बचेगा यहाँ पर? पाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय टू अपॉन ट्वेल्व कितना आता है? वन बाय सिक्स. तो यहाँ पर मिलेगा हमें पाई स्क्वायर बाय सिक्स. ओके, सो दिस इज वैल्यू ऑफ a जीरो. a जीरो क्या मिला है हमें? पाई स्क्वायर बाय सिक्स, ठीक है. अब हम फाइंड करते हैं ए एन. फॉर्मूला आता है 1 बाय पाई इंटीग्रेशन फ्रॉम 0 टू 2 पाई एफ ऑफ एक्स इनटू. हाँ, अब ए एन के फॉर्मूला में आता है कोसाइन टर्म, बाद में इंटरवल में पाई होने के कारण एंगल आएगा सिर्फ एन एक्स, तो कॉस एन एक्स डी एक्स.
After this, we substitute value of f of x 1 by pi, integration from 0 to 2 pi, 1 by 4 into pi minus x whole square cos nx dx. अब इसमें भी 1 by 4 constant है, हम इसे बाहर ले सकते हैं. So 1 by 4 pi into, अब जो remaining function है, pi minus x whole square into cos nx, इनमें हम क्या करेंगे? Integration, generalized integration by parts apply करेंगे. So by generalized integration by parts, हाँ, but इसमें pi minus x whole square को हम लेंगे u और cos nx को हम लेंगे v, ठीक है? अब देखिए, a n equals to 1 by, ये 4 भी हमने बाहर लिया, so 1 by 4 pi into, generalized by parts में हम क्या करते हैं, u को as it is रखते हैं, मतलब pi minus x whole square as it is रहेगा, into cos का integration आता है, sin nx divided by n, alternate plus minus sign, so minus derivative of first bracket, a pi minus x whole square का derivative आएगा 2 into pi minus x, है ना, क्या आएगा derivative, या तो फिर हम साइड में derivative find कर लेते हैं, so see, अगर हमने pi minus x whole square का derivative find किया, तो d dx of pi minus x whole square आएगा 2 into pi minus x into derivative of pi minus x, है ना, इनको हम pi minus x के derivative से भी multiply करेंगे, तो pi का derivative 0 है, but minus x का derivative कितना है, minus 1, इसलिए इसका derivative आएगा minus 2 into pi minus x. अगर मैंने इसको थोड़ा सा simplified form में लिखने की कोशिश की, तो यही term हम लिख सकते हैं, minus 2 pi plus 2x, क्या लिख सकते हैं हम इसे, minus 2 pi और ये minus minus plus 2x, okay, so यहाँ पर मैं इसका derivative लिखने जा रही हूँ, minus 2 pi plus 2x into integration of this second function, sin का integration आता है minus cos nx divided by n square, ठीक है, अब alternate plus minus sign, so यहाँ पर मिलेगी आपको plus sign, अब फर्स्ट ब्रैकेट का डेरिवेटिव माइनस टू पाई का डेरिवेटिव आएगा जीरो बिकॉज कॉन्स्टेंट, टू एक्स का डेरिवेटिव आएगा सिर्फ टू इंटू माइनस कॉस एन एक्स का इंटीग्रेशन आएगा माइनस साइन एन एक्स डिवाइडेड बाय एन क्यू. अब नेक्स्ट टर्म में हम फर्स्ट ब्रैकेट का डेरिवेटिव लेंगे, तो फर्स्ट ब्रैकेट कॉन्स्टेंट है इसलिए अगले टर्म्स क्या हो जाएगी जीरो, है ना, डेरिवेटिव ऑफ कांस्टेंट क्या होता है जीरो, सो रिमेनिंग टर्म्स आर जीरो. नाउ वी अप्लाई लिमिट फ्रॉम जीरो टू टू पाई, ओके. अब लिमिट्स अप्लाई करते वक्त सबसे पहले हम लिमिट्स कहां पर अप्लाई करेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म्स में. तो देखिए, अगर मैंने साइन एन एक्स में एक्स की वैल्यू टू पाई रख दी, तो आपको मिलेगा साइन टू एन पाई, साइन टू एन पाई कितना होता है जीरो. अब वैसे अगर हम इसका लोअर लिमिट फाइंड करते हैं, तो लोअर लिमिट क्या है जीरो, तो x को अगर जीरो से रिप्लेस किया तो साइन जीरो क्या आता है जीरो, मतलब अपर और लोअर दोनों लिमिट जीरो हो जाएगी, कौन सी टर्म के लिए, साइन टर्म के लिए. वैसे ही साइन की और एक टर्म अपने पास है थर्ड वन, इसमें भी साइन है, तो डेफिनेटली इसके भी लिमिट्स क्या हो जाएंगे जीरो, मतलब अपने पास सिर्फ कौन सी टर्म बचेगी, दिस मिडल टर्म, ओके. सो सी, सो ए एन इक्वल्स टू यहाँ पर देखिए, दिस नेगेटिव साइन एंड दिस नेगेटिव साइन क्या हो जाएगा प्लस, है ना, सो पॉजिटिव टू माइनस टू पाई प्लस टू एक्स इंटू हाँ कॉस एन एक्स बाय एन स्क्वायर. वी अप्लाई लिमिट्स फ्रॉम जीरो टू टू पाई, ओके, इक्वल्स टू 1 बाय 4 पाई इनटू, देखिए अब x की वैल्यू हम क्या पुट अप करेंगे 2 पाई, तो यहां पर मिलेगा माइनस 2 पाई प्लस 2 इनटू 2 पाई दैट इज 4 पाई, सो माइनस 2 पाई प्लस 4 पाई कितना आ जाएगा पॉजिटिव 2 पाई, ठीक है, सो 2 पाई इनटू cos ऑफ n इनटू 2 पाई दैट इज cos 2n पाई, फिर से cos 2n पाई कितना आता है 1, सो यहां पर मिलेगा 1 अपॉन n स्क्वायर दैट मींस 2 pi upon n square upper limit minus
लोअर लिमिट के लिए अब हम x को जीरो से रिप्लेस कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए x को जीरो से रिप्लेस करने के बाद मिलेगा माइनस टू पाई इन टू कॉस जीरो दैट इज वन, सो टू क्या मिलेगा हमें माइनस टू पाई इन टू वन बाय एन स्क्वायर दैट इज माइनस टू पाई अपॉन एन स्क्वायर, बट लोअर लिमिट होने के कारण माइनस माइनस क्या बन जाएगा प्लस टू पाई अपॉन एन स्क्वायर। सेम टर्म से दोनों की एडिशन होगी तो इनकी एडिशन कितनी आएगी वन बाय फोर पाई इन टू टू पाई प्लस टू पाई बाय एन स्क्वायर आएगा फोर पाई बाय एन स्क्वायर, फोर पाई गेट कैंसल तो ए एन की वैल्यू कितनी मिलेगी हमें वन बाय एन स्क्वायर। ओके सो ए एन इज इक्वल टू वन बाय एन स्क्वायर। ओके अब नेक्स्ट इसमें हम क्या फाइंड करेंगे बी एन, तो बी एन का फॉर्मूला होता है वन बाय पाई इंटू इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टू पाई एफ ऑफ एक्स इंटू साइन ऑफ एन एक्स डी एक्स विच इज इक्वल टू वन बाय पाई इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टू पाई एफ ऑफ एक्स की वैल्यू यहां पर लिख देंगे दैट इज वन बाय फोर पाई माइनस एक्स होल स्क्वायर इंटू साइन एन एक्स डी एक्स। ओके वन बाय फोर कॉन्स्टेंट हम बाहर निकालेंगे, जो रिमेनिंग फंक्शन है उस पर जनरलाइज बाय पार्ट्स अप्लाई होगा सो बाय कंसीडरिंग यू एंड वी। ओके सो बाय यूजिंग जनरलाइज्ड इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, हाँ तो यहाँ पर मैं ए जीरो की भी वैल्यू नोट डाउन करती हूँ, तो यहाँ पर ए जीरो क्या मिला है हमें पाई स्क्वायर बाय सिक्स। ओके नाउ वी अप्लाई जनरलाइज्ड इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, बी एन इक्वल्स टू फोर को हमने बाहर निकाला सो वन बाय फोर पाई इन टू जनरलाइज बाय पार्ट्स में फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज रखते हैं पाई माइनस एक्स होल स्क्वायर एज इट इज, साइन का इंटीग्रेशन आता है माइनस कॉस एन एक्स बाय एन माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट ब्रैकेट, तो हमने ऑलरेडी पाई माइनस एक्स होल स्क्वायर का डेरिवेटिव निकाला था, क्या था उसका डेरिवेटिव माइनस टू इन टू पाई माइनस एक्स, और इसको ही हमने माइनस टू से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या लिखा था माइनस टू पाई प्लस टू एक्स इंटू इंटीग्रेशन ऑफ दिस ब्रैकेट इज माइनस साइन एन एक्स बाय एन स्क्वायर। ओके फिर सर्टन प्लस माइनस साइन सो प्लस साइन आएगी, फर्स्ट ब्रैकेट का डेरिवेटिव आएगा टू इंटू अब साइन का इंटीग्रेशन आता है माइनस कॉस सो माइनस माइनस क्या बनेगा प्लस सो वी गेट कॉस एन एक्स बाय एन क्यूब, अब फर्स्ट ब्रैकेट कॉन्स्टेंट आने के कारण अगली टर्म्स क्या हो जाएगी जीरो हो जाएगी। ओके अप्लाई लिमिट फ्रॉम जीरो टू टू पाई, अब सबसे पहले लिमिट कहां पर अप्लाई करनी है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में तो देखिए कॉस ऑफ एन इंटू टू पाई दैट इज कॉस टू एन पाई, कॉस टू एन पाई कितना होता है वन होता है मतलब नॉन जीरो आएगा। अब जो सेकंड टर्म है उसमें साइन की टर्म है एक्स की वैल्यू अगर हम टू पाई रखते हैं तो साइन टू एन पाई क्या होता है जीरो, मतलब जो मिडल टर्म है उसके अपर और लोअर लिमिट्स क्या होने वाले हैं जीरो होने वाले, ठीक है तो सिर्फ फर्स्ट और लास्ट टर्म बचने वाली है। ओके तो देखिए यहाँ पर अगर मैंने एक्स की वैल्यू टू पाई रख दी तो यहाँ पर हमें मिलेगा सो बी एन इक्वल टू आएगा वन बाय फोर पाई इन टू एक्स को टू पाई से रिप्लेस करते हैं एक्स माइनस टू पाई आएगा माइनस पाई और माइनस पाई का स्क्वायर आता है पॉजिटिव पाई स्क्वायर। ओके अब ये माइनस साइन भी आएगी हाँ कॉस ऑफ एन इंटू टू पाई दैट इज कॉस टू एन पाई, कॉस टू एन पाई क्या होता है वन अपॉन एन ये अपर लिमिट, अब लोअर लिमिट के लिए हम एक्स की वैल्यू जीरो डालते हैं तो पाई माइनस जीरो आएगा पाई हाँ ड्यू टू लोअर लिमिट सबसे पहले निगेटिव साइन लेनी है ठीक है, अब एक्स की वैल्यू अगर जीरो डालते हैं तो हमें मिलेगा पाई माइनस जीरो स्क्वायर दैट इज पाई स्क्वायर ठीक है, यहां पर मिलेगा माइनस कॉस जीरो क्या होता है वन तो यहां पर मिलेगा माइनस वन अपॉन एन है ना, बट ड्यू टू लोअर लिमिट माइनस माइनस बन जाएगा प्लस वन अपॉन एन। ओके अपर और लोअर दोनों लिमिट्स हमने इवैल्यूएट की है, अब जो साइन टर्म है उसके दोनों भी लिमिट जीरो होने वाले हैं, अब चलते हैं थर्ड टर्म की तरफ ठीक है, तो थर्ड टर्म में देखिए हमें मिलेगा टू इन टू कॉस टू एन पाई कितना होता है वन
बाय एन क्यूब, अपर लिमिट। नाउ लोअर लिमिट के लिए निगेटिव साइन पुट करते हैं और x की वैल्यू जीरो रखते हैं तो मिलेगा टू इन टू कॉस जीरो, कॉस जीरो वन अपॉन एन क्यूब। ओके, यहां पर देखिए टू बाय एन क्यूब माइनस टू बाय एन क्यूब कैंसल हो जाएगा, ठीक है। तो अपने पास ये बचेगा माइनस पाई स्क्वायर बाई एन और प्लस पाई स्क्वायर बाई एन, ये भी कैंसिल हो जाएगा, मतलब ऑल टर्म्स गेट वैनिश। तो bn की वैल्यू हमें कितनी मिली है, जीरो। ओके, नाउ वी सब्स्टिट्यूट वैल्यूज ऑफ a0, an एंड bn इन फोरियर सीरीज। देयरफॉर रिक्वायर्ड फोरियर सीरीज इज f(x) इक्वल्स टू, f(x) मतलब क्या है अपना फंक्शन, 1 बाय 4 इनटू पाई माइनस x होल स्क्वायर इक्वल्स टू a0 अपॉन 2, a0 upon 2 plus summation n varies from 1 to infinity a n cos nx plus b n sin nx. Okay, that is 1 by 4 into pi minus x whole square equals to a0 by 2, that is pi square by 6 by 2, that is pi square by 12 प्लस समीशन जर एन वेरीज फ्रॉम 1 टू इंफिनिटी ए एन इंटू कॉस एन एक्स, ए एन की वैल्यू कितनी है 1 बाय एन स्क्वायर इंटू कॉस एन एक्स, दैट इज कॉस एन एक्स बाय एन स्क्वायर। ओके, प्लस बी एन इंटू साइन एन एक्स, बट बी एन जीरो होने के कारण सेकेंड टर्म क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ओके, सो दिस इज रिक्वायर्ड फोरियर सीरीज। ओके, वी डिनोट इट इक्वेशन नंबर 1। अब हमें सिर्फ यहीं पर नहीं रुकना है, तो आपको तीन डिडक्शंस भी पूछे हैं। अब डिडक्शन के लिए हम सिर्फ x की पर्टिकुलर वैल्यूज पुट अप करेंगे। सो फॉर फर्स्ट डिडक्शन वी पुट x इक्वल्स टू जीरो, सेकंड डिडक्शन के लिए हम x की वैल्यू पाई डालेंगे। ओके, तो देखिए अगर हमने x की वैल्यू जीरो रखी, फॉर फर्स्ट डिडक्शन वी पुट x इक्वल्स टू जीरो इन इक्वेशन नंबर 1। तो यहां पर x की वैल्यू जीरो रखने के बाद हमें मिलेगा 1 बाय 4 इंटू पाई स्क्वायर, दैट इज पाई स्क्वायर बाय 4 इक्वल्स टू पाई स्क्वायर बाय 12, फिर पाई स्क्वायर बाय यहां पर वैल्यू अपनी सॉरी आपकी a जीरो की वैल्यू कितनी थी पाई स्क्वायर बाय 6, तो यहाँ पर हमें मिलता है पाई स्क्वायर बाय 12, है ना। ए जीरो बाय 2 लेते हैं हम, दैट इज पाई स्क्वायर बाय 6 अपॉन 2, दैट मीन्स पाई स्क्वायर बाय 12। सो पाई स्क्वायर बाय 12 प्लस समीशन एन वैल्यूज फ्रॉम 1 टू इंफिनिटी। अब हम x की वैल्यू 0 अगर पुट करते तो मिलेगा cos 0 अपॉन एन स्क्वायर, है ना, cos 0 अपॉन एन स्क्वायर, बट cos 0 क्या होता है 1। नाउ पाई स्क्वायर बाय 12 को हम लेफ्ट साइड में शिफ्ट करते हैं, सो पाई स्क्वायर बाय 4 माइनस पाई स्क्वायर बाय 12 कितना आएगा, समीशन वेयर n वेरीज फ्रॉम 1 टू इंफिनिटी cos 0 तो 1 होता है, तो क्या बचेगा 1 बाय n स्क्वायर। ओके, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद 12 पाई स्क्वायर माइनस 4 पाई स्क्वायर कितना आएगा 8 पाई स्क्वायर बाय यहां पर आपको मिलेगा 48, है ना, हमने क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया है। सो 12 पाई स्क्वायर माइनस 4 पाई स्क्वायर अपॉन 4 इंटू 12, दैट इज 48 इक्वल्स टू, अब n की वैल्यू अगर 1 पुट करते हैं तो मिलेगा 1 बाय 1 स्क्वायर, समीशन होने के कारण पॉजिटिव साइन प्लस साइन। अब n इक्वल्स टू 2 पुट करते हैं 1 बाय 2 स्क्वायर, फॉर n इक्वल्स टू 3 1 बाय 3 स्क्वायर प्लस प्लस अप टू सो ऑन। x से अगर डिवाइड किया तो हमें मिलेगा पाई स्क्वायर बाय 6, क्या होगी वैल्यू 8 डिवाइडेड बाय 48 कितना आएगा पाई स्क्वायर बाय 6, इसलिए हमें मिलेगा 1 बाय 1 स्क्वायर प्लस 1 बाय 2 स्क्वायर प्लस 1 बाय 3 स्क्वायर प्लस 1 बाय 4 स्क्वायर प्लस प्लस अप टू सो ऑन, इसकी वैल्यू हमें क्या मिली है पाई स्क्वायर बाय 6। ओके, हम अब इसे डिनोट करते हैं इक्वेशन नंबर 2 से। ओके, अब सेकेंड डिडक्शन के लिए हम इस इक्वेशन में x की वैल्यू रख देंगे पाई, अब हम पाई क्यों रख रहे हैं,
क्योंकि जो अपना सेकेंड डिडक्शन है तो उसमें अल्टरनेट प्लस माइनस साइन है, और अल्टरनेट प्लस माइनस साइन कब मिलते हैं हमें, अगर कॉस पाई लिया आपने, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन, कॉस टू पाई होता है प्लस वन, फिर से अगर कॉस थ्री पाई लिया तो माइनस वन, तो अल्टरनेट प्लस माइनस साइन कब मिलेगी आपको, अगर आपका एंगल पाई के फॉर्म में होगा, लाइक कॉस एन पाई, है ना। इसलिए हम एक्स की वैल्यू क्या रख रहे हैं, एक्स इक्वल्स टू पाई। ओके, सेकेंड डिडक्शन, सेकेंड डिडक्शन के लिए हम पुट करेंगे x इक्वल्स टू पाई इन इक्वेशन नंबर वन। ओके, तो देखिए यहां पर मिलेगा वन बाय फोर पाई माइनस पाई, पाई माइनस पाई क्या होगा जीरो, सो जीरो इक्वल्स टू पाई स्क्वायर बाय ट्वेल्व प्लस समीशन वेयर n वैरीज फ्रॉम वन टू इंफिनिटी। यहां पर x को पाई से रिप्लेस अगर करते हैं तो मिलेगा cos n पाई, क्या मिलेगा हमें cos n पाई बाय एन स्क्वायर। अब आगे क्या करना है, हमें इस समीशन को एक्सपांड करना है, सो वी गेट, अब ये पाई स्क्वायर बाय ट्वेल्व यहां पर एड हुआ है, लेफ्ट में अगर ले जाते हैं तो माइनस हो जाएगा, माइनस पाई स्क्वायर बाय ट्वेल्व इक्वल्स टू एन की वैल्यू वन रखते हैं तो मिलेगा cos पाई बाय वन स्क्वायर, प्लस एन की वैल्यू टू रखते हैं तो cos टू पाई बाय टू स्क्वायर, प्लस cos 3 पाई बाय 3 स्क्वायर, प्लस cos 4 पाई बाय 4 स्क्वायर, अप टू सो ऑन। बट वी नो cos पाई, cos 3 पाई, cos 5 पाई, है ना। तो कोसाइन फंक्शन के लिए पाई के ऑड मल्टीपल्स क्या होते हैं, माइनस वन, वही cos फंक्शन के लिए पाई के इवन मल्टीपल, इवन मल्टीपल लाइक 2 पाई, 4 पाई, 6 पाई कितने होते हैं, प्लस 1। ओके, तो अगर हम ये वैल्यू यहाँ पर रिप्लेस करते हैं देन वी गेट माइनस पाई स्क्वायर बाय 12 इक्वल्स टू, हाँ कॉस पाई के कितना आएगा, माइनस 1, सो माइनस 1 बाय 1 स्क्वायर, अब कॉस 2 पाई प्लस 1 बाय 2 स्क्वायर, देन माइनस 1 by 3 square plus 1 by 4 square minus 1 by 5 square up to so on। Okay, now देखिए second deduction के लिए हम सिर्फ क्या करेंगे, throughout minus sign से multiply कर देंगे, अगर minus से multiply करेंगे तो ये term आ जाएगी plus, यहाँ पर आ जाएगी, जो minus है वो terms plus होगी और plus वाली terms minus हो जाएगी। Okay, so multiply both sides by minus 1 and hence we get required deduction। तो यहाँ पर मैं directly required deduction लिखती हूँ, तो ये वाली साइड में लेफ्ट साइड में लिखती हूँ, तो 1 by 1 square minus 1 by 2 square plus 1 by 3 square minus 1 by 4 square plus 1 by 5 square alternate plus minus sign आएगी equals to pi square by 12। अब हम इसे denote करेंगे equation number 3 से, ठीक है। और जो हमारा थर्ड डिडक्शन है उसके लिए हम सिर्फ इक्वेशन 2 और 3 को ऐड करेंगे, ठीक है। सो ऑन एडिंग इक्वेशन 2 एंड 3 थर्ड डिडक्शन के लिए, ऑन एडिंग इक्वेशंस 2 एंड 3 वी गेट, हाँ तो देखिए पाई स्क्वायर बाय 6 प्लस पाई स्क्वायर बाय 12 होगा, हाँ अब लेफ्ट साइड देखते हैं 1 बाय 1 स्क्वायर प्लस 1 बाय 1 स्क्वायर कितना आ जाएगा 2 बाय 2 सॉरी 2 बाय 1 स्क्वायर। अब सेकेंड टर्म देखिए 1 बाय 2 स्क्वायर और माइनस 1 बाय 2 स्क्वायर क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। अब अगली टर्म 1 बाय 3 स्क्वायर प्लस 1 बाय 3 स्क्वायर आएगा प्लस 2 बाय 3 स्क्वायर। सिमिलरली 1 बाय 4 स्क्वायर की टर्म कैंसिल होगी, अगली टर्म आएगी 2 बाय 5 स्क्वायर प्लस प्लस अप टू सो ऑन इक्वल्स टू पाई स्क्वायर बाय 6 प्लस पाई स्क्वायर बाय 12, ठीक है। और लेफ्ट साइड की हर एक टर्म में 2 है तो हमने अगर 2 कॉमन लिया तो यहां पर मिलेगा आपको 1 बाय 1 स्क्वायर प्लस 1 बाय 3 स्क्वायर प्लस 1 बाय 5 स्क्वायर प्लस प्लस अप टू सो ऑन इक्वल टू, यहां पर एलसीएम अगर 12 लिया तो मिलेगा आपको
3 pi square by 12, that is pi square by 4. और अगर इस 2 को इधर शिफ्ट किया तो ये 2 यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, तो हमें मिलेगा 1 by 1 square plus 1 by 3 square plus 1 by 5 square plus plus up to so on pi square by 8. Okay, so it proved third deduction. Okay, so in this way, first of all, we have obtained required Fourier series, and then to obtain required deductions, we have substituted suitable values of x.